तो हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं हूं महीपत और आप देख रहे हैं हमारी चैनल जादूनो वेबको। इस चैनल के उद्देश्य फक्त और फक्त जो लोगों में अंधश्रद्धा फैली हुई है उसको दूर करने का है। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए किस जादू की आप पोल खोलना चाहते हैं। तो इस वीडियो में मैं एक जादू की पोल खोलने वाला हूँ। तो चलिए वो जादू कौन सा है, चलिए चलते हैं हम हमारी ट्रिक की तरफ। तो ये देख सकते हो दोस्तों, मेरे दोनों हाथ खाली है। ये देखिए मेरे दोनों हाथ खाली है। चलिए इसका मैं ट्रिक आपको दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, मेरे पास एक ब्लेड है। चलिए मैं इसको निकाल देता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, मेरे हाथ में ब्लेड है और इस ब्लेड से मैं मेरा हाथ काटने वाला हूँ। चलिए मैं मेरा हाथ काट रहा हूँ। ये देखिए ये देखिए दोस्तों, मैं मेरा हाथ काट रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, मैंने मेरा हाथ काट लिया है। ये आप देख सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, मैंने मेरा हाथ काट लिया है। ये देख सकते हैं। ये देखिए, आप मेरे हाथ पे देखिए। ये देख सकते हो आप। देखिए मेरा हाथ के आर पार पूरा छेद हो गया है। ये आप देख सकते हो। तो ये जादू करने के लिए आपके पास एक ऐसा कागज होना चाहिए और ये कागज इधर हाथ पे चिपका देने का है। ये देखिए इस तरह से मैंने चिपका दिया है और कलर से ये सब मैंने कलर कर दिया है। ये देखिए ये मैंने कलर कर दिया है। और आपको ऐसे ऐसे करते हुए एक वीडियो बनाना है और जो काइनमास्टर मोबाइल का एक वीडियो एडिटिंग का सॉफ्टवेयर है, उधर से आप क्रोमा की का यूज करके ये वाला कलर निकाल सकते हैं और ये वाला कलर निकल जाएगा तो इसके आर पार दिखाई देगा। तो ये कोई जादू नहीं था, ये एक वीडियो की ट्रिक थी। तो आशा रखता हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक दे दीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत।